दोस्तों एक दिन एक टेम्पो में से एक भेड़ गिर जाती है और डॉग उस टेम्पो को रुकवाने के लिए उसके पीछे भागता है। और वो भेड़ काफी गंदी थी जिसको सभी भेड़ अपने साथ ले जाती है और उसको नहलाती है। और नहाने के बाद वो भेड़ काफी खूबसूरत लगती है, जिस वजह से एक भेड़ उसे काफी पसंद करने लगती है और उसे प्यार हो जाता है। फिर वो दोनों साथ में रहने लगते हैं और वक्त बिताने लगते हैं और बाकी भेड़ें उन्हें परेशान करती हैं। और तभी डॉग टेम्पो वाले को वापस ले आता है, जिससे दोनों बिछड़ जाते हैं। हे भोले शंकर, जो भी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा उसके सभी सपनों को पूरा करना। जिसके बाद वो भेड़ रोने लगता है और ये चीज वो डॉग और सभी भेड़ें देखती हैं तो उनका दिल पसीज जाता है और वो सब मिलकर उन दोनों को बिछड़ने से बचा लेती हैं।